But now I request Sri Atul Bhai Ganatra, President Cotton Association of India. The CA has been releasing the cotton crop figures every month. So Atul Bhai, what do you think is the cotton crop of India? Accordingly to the Cotton Association of India, the last meeting of our crop committee was taken place on 7th April. And in the last committee meeting, our crop figure was 321 lakh bales of 170 kg, compared to last year's 365 lakh bales. Now, there is a question, how the CI is arriving the crop figures? Earlier, our CI, around 4 to 5 members of crop committee were taking decision and we were arriving the crop size. Now, from last 2 years, we have changed the system and we have 33 members in our crop committee, which is, in India, we have 10 cotton growing states. And from every state, we have 2 to 3 members in our committee. And maximum figures we are taking, except 1 or 2 states, 8 states we are taking their local association numbers. Now, CAI, who is the association for the ginners, farmers, spinning mills, and they have been given a mandate by the government to arrive the cotton crop figure. And why the CAI crop figures are correct? Because our local association, like in Telangana, last year crop was 55 lakh bales. This year, Telangana Association figures, they have reached only 33 lakh bales arrivals. Now, the Telangana Association has collected the figure from each and every factory. So, there is no doubt of the local association who are having the pressing figures of the factory-wise. So, there should be a no doubt about the CI estimation of the crop. Now, we are talking today, CI crop is 321 lakh bales. City crop is 343 lakh bales, which was earlier, excuse me, 1 minute, please. I am getting disturbed. Sorry. Earlier, city first estimation in CAB meeting was 373 lakh bales. At least I am glad they realize that this year crop is less and they have reduced 30 lakh bales from their first estimation. So now we have a difference of 20 lakh bales, and as madam said, up to now our arrivals are following. But now what is left? If we talk to our 10 regional association in all the states, they say up to now 275 lakh bale has been received. And maximum 25 lakh bales is left with the farmers. So where we are? We are at 300 lakh bales. I don't think even CAI will restrict to 321 lakh bales in coming months, which are the very important months of the arrivals. There are no arrivals. Today, 26th April, arrival is 36,000 bales. 26th April, 2018, arrival was 1,18,000 bales. So per day we are short of 70,000-80,000 bales. This is justifying. Another thing, people ask question, how you justify your crop is less? We are here to say our export will be 35% down compared to last year. Our imports of cotton will be 80% up compared to last year. Our arrival per day is the proof that crop is smaller. Our rate, cotton rate, which last year, 26th April, was 41,500 for 29 mm. Today, CCI is selling at 48,000 rupees 29 mm. This rate difference is justifying, everything is justifying. Now, if we say, we don't say, Spinning Mill Association is wrong. We don't say who is giving higher crop is wrong. They are the consumers. They need cotton. Industry need cotton to run.
But the time has come when the industry has to accept the crop in India is getting reduced. In 2011, India has reached highest crop of 400 lakh bales. But where we are? We are declining our crop from 400 lakh bales, last year 365 lakh bales, this year 320 lakh bales. Maybe another 2 months or 3 months, there is no arrival, no cotton in the farmer house. We may be at 305, which was in 2009, we were having a lowest crop of 305 lakh bales. But what is the next? What is the next? Next year, are we able to sure crop will be more? Or can we, as Pasabhai said, agar aapne 90% cotton farmer se 5,400 rupiye mein le liya, abhi 5% reh gaya hai cotton, to aapne 6,000 rupiya kar diya. Aap samajhte ho ki kya farmer fool hai ki wo cotton grow karega? Nahi karega. Maine unko pucha, आप कैसे बताते हो कि सोयाबीन का क्रॉप ज़्यादा होगा? उन्होंने बताया 5 एकड़ लैंड फार्मर ने कपास डाला, 40 क्विंटल्स कपास आया, 5,500 रुपये में सेल हुआ, उसको 1,65,000 रुपीस मिला. सोयाबीन ग्रो किया 5 एकड़ में, 60 क्विंटल्स आया, 4,000 रुपये में बेचेगा, 2,40,000 रुपया मिला. फार्मर भी अभी सब कैलकुलेशन करता है, वो बोलता है आज का रेट क्या है, आज का रेट क्या है वो देख के मैं कपास नहीं डालने वाला हूँ, मुझे मेरे 5 एकड़ लैंड में सोयाबीन डाला तो कितना पैसा मिला, कॉटन डाला तो कितना पैसा मिला, वो हिसाब से मैं सोइंग करूँगा. तो मैं आई अगेन कम बैक टू द सेम पॉइंट, टाइम हैज़ कम. संजय भाई इज़ हियर, ही इज़ माई वेरी वेरी बेस्ट फ्रेंड. When we accept cotton figures of the crop, we have no dispute between two of us. And that also when we meet like this in official conference or somewhere. Otherwise, outside, we may be both on the same page regarding crop also. He is also president of city. He has to safeguard the mills. So my suggestion today to Sanjay Bhai, is we have to accept the reality. All farmers are here, they are saying crop is less. Ginners are here, big ginners who is doing 10 lakh bales of ginning, he is saying my factories have run 20% less, 35% less, 40% less. What more proof we want that crop is less? Why this debate is there for the crop is less? CI has 33 members who are growers, who are the ginners, who are the association, they are collecting ginning-wise pressing figures and giving you this is the crop. Why there is debate? Our debate should be, yes, we are on the same page, city, CI, CCI, crop is same. Our debate should be how we increase the crop. How, what to do? That should be our motto of the future. Not that we have this year how much crop or what is that. It should be not a subject. Subject should be how, what will happen next year. Last year 365 lakh bales, this year 310 lakh bales. Where we are? As I said, what is the problem? Problem is to increase the yield. Increasing yield, if seed companies will give good seed, doesn't mean crop will increase. Area will increase. We say happy, next year 10% area will increase in cotton. Are we going to get a bigger crop? Anybody can give guarantee? No. What is the problem? We have a problem of global warming, climate change, El Nino, which is stopping the distribution of the rain properly. We have 10 states where cotton is grown. There is no distribution of the rain properly. Bihar, UP are having 120% rain. State like Gujarat, 70% rain. So where we have to fight, we have to fight with this problem to grow more and more cotton. We understand industries. We as a cotton merchant, we are selling cotton to the spinning mills on credit.
If we know, if mills will not do good, our monies are not safe. Our money is not safe, so we are also interested to grow more cotton for our industry. So there is no question of, and there is no benefit to us for reducing crop, or there is nothing where we get benefit. So definitely the crop is less. We have to come on the same page. If giving only, we say CAB meeting, we come conclusion 360 lakh bales, but our cotton rate is not justifying, our carry forwards are high or our crop is high. We have to see the facts. Why we are importing today? India has done export of good quality cotton. Today we are importing recycling cotton of the USA, recap, which grade is 41, 43, red type of grade. Yeah, so no good quality available. World is facing problem, shortage of the cotton. These are the genuine problems CT, CAI, CCI has to meet together. We should be on the same page. This is my request to Sanjay Bhai. Today is here, I'm very happy. At least today, please accept the crop is down. If you will give in the beginning of the year correct crop figure to you, the industry, industry will cover the cotton. Today mills are saying, my one mill who is having 8 lakh spindle are running 35 days cotton stock. He clearly told me, what to do, Mr. Ganatra? We have been misguided by the CAB. We have been misguided by our association by giving 373 lakh bales crop ICF. We have not covered cotton, and now you people say there is no cotton. We have to import USA poor quality cotton. What to do? So please understand the problem of the industry also. I am telling as a your younger brother or elder brother, okay, these are the problem. We have to sit down together and solve this problem. Thank you. So Atul bhai speaking with passion, the reason was that the fact of the matter is crop is less and we are not sure what will be the crop next year. We have seen that the area under cotton cultivation is similar to last year. But still, if we see a lower crop, that means there is a catch somewhere. I welcome all those who have come late, Shri Navinji Soma and others. Please, Chandrasekhar ji, I will ensure that decorum is maintained. Please be on stage. Shri Chandrasekhar ji will make the opening statement on discovering the economics of cotton to prevent poverty and to promote prosperity. ये अपने knowledge और अपने world जो जो दुनिया का भ्रमण ये कर चुके हैं उस basis पे ये अपने experiences share करेंगे. Friends, let me start by complimenting Cotton Guru and my friend Manish Daga for organizing this event. We had the first event last year, and this is the second year running, and I'm sure all of you will agree that Manish has kind of managed to get all the stalwarts from the trade and industry, which obviously shows how strong his network is, how passionate he is about this subject. Over the next 7 or 8 minutes or 10 minutes, I have 3 or 4 slides to share with you, and let's go to the first slide. एक हमारा सक्सेस स्टोरी है हमारा देश का कृषि क्षेत्र का. उसमें सिर्फ 2 फसल आते हैं मेरे ख्याल में. आई एम टॉकिंग अबाउट द रीसेंट सक्सेसेस ऑफ द लास्ट 10 और 12 इयर्स और 15 इयर्स. वन इज कॉटन, द सेकंड वन इज मेज, कॉर्न, मक्का. दीज आर 2 क्रॉप्स विच हैव डन एक्सीडिंगली वेल ओवर द लास्ट 10 और 12 इयर्स. एंड बिकॉज दिस इज ऑन कॉटन, लेट मी फोकस ऑन कॉटन. तो इट्स अ ग्रेट फार्म सक्सेस स्टोरी है हमारा देश के लिए, और इसके बारे में हमें गर्व होना चाहिए. हमारा रैंक है विश्व में हाईएस्ट एकरेज, हाईएस्ट प्रोडक्शन, हाईएस्ट कंजम्पशन एंड आल्सो हाईएस्ट एक्सपोर्ट्स ऑन आई थिंक इन टर्म्स ऑफ एक्सपोर्ट अवर रैंक इज हाई, बट मे नॉट बी नंबर 1, पॉसिबली नंबर 2. मगर हमारा ईल्ड काफ़ी कम है, देयरफॉर वी कैनॉट टेक एनी क्रेडिट फॉर ईल्ड्स. इनफैक्ट वी शुड बी काइंड ऑफ एम्बेरेस्ड अबाउट आवर ईल्ड्स, बिकॉज देयर इज अ ह्यूज पोटेंशियल फॉर ईल्ड ग्रोथ.
जरूर पिछले आठ सात सात आठ दस साल में किसान को फायदा हुआ है, कॉटन ग्रोवर्स जो कपास उगाते हैं उनको ज़रूर अच्छा भाव मिला है, अच्छा फायदा हुआ है। इसके वजह से हमारा जो क्षेत्र है, द प्लांटेड एरिया अंडर कॉटन इज एक्चुअली एक्सपेंडेड बियॉन्ड व्हाट 120 लाख हेक्टर्स। एक खास इसका ये जो हमारा परफॉर्मेंस है कॉटन सेक्टर का, इसका एक खास एनेबलर है टेक्नोलॉजी। इट इज़ ओनली आफ्टर द इंट्रोडक्शन ऑफ टेक्नोलॉजी सीड्स दैट आर प्रोडक्शन इज सब्सटेंशियली इंक्रीज्ड। I am not saying that it is only technology seed which has brought cotton revolution. There are other reasons, but certainly technology seeds have enabled or contributed to the success of Indian cotton, about which there is no doubt at all. Magar aage ja kar ke 5-10 saal kya hoga, kafi chunautiyan aayenge hamara samne. Ek hai land constraints, zameen milna mushkil hoga. Dusra hai water shortage. Water shortage is really looming, and that's going to hurt Indian agriculture in general. And third one is, of course, global warming and climate change. So, har ek vishay par adha ghanta ka lecture ho sakta hai, magar utna samay nahi hai hamara paas. So, I'm only flagging these issues. Now, hamara jo kya hai, oval number jo bolte hai hamara, in terms of area and production, etc. Can we retain that top rank over the next 5, 10 or 15 years? ये सबसे बड़ा सवाल है. Next one. Okay. तो हमें आगे जाकर के we need to crystal gaze into the future. आगे 7-8-10 साल में क्या हो सकता है हमारा कृषि क्षेत्र में और खास करके कपास के लिए क्या हो सकता है? मैं समझता हूँ विश्व भर में जो global cotton production है वो will grow at a pace slower than consumption. इसका मतलब है कि consumption बढ़ेगा, उत्पादन भी बढ़ेगा, मगर उत्पादन consumption से कम बढ़ेगा. तो इसका मतलब है कि cotton availability, मैं विश्व भर का बात कर रहा हूँ, it will get tighter and tighter. मगर अभी आगे 2-3 साल में वो tightness हमें महसूस नहीं होगा, क्योंकि विश्व भर में inventory बहुत ज़्यादा है. और ये बहुत बड़ा inventory पिछले 2-3 साल में धीरे धीरे कम होते जा रहा है, और आगे 3-4 साल में काफ़ी और भी कम हो जाएगा. देन वो जो टाइट डिमांड सप्लाई सिचुएशन है उस मार्केट उसका महसूस कर पाएगा. अमेरिका खास करके लार्जेस्ट एक्सपोर्टर रहेगा आगे 7-8-10 साल के लिए, तो मैं समझता हूँ देल बी द मेन एक्सपोर्टर टू द वर्ल्ड मार्केट. चाइना में जो मिल्क कंजम्पशन है पिछले 3-4 साल में हम देख रहे हैं धीरे धीरे, इट इज़ नॉट ग्रोइंग, the growth is decelerating, and going forward over the next 7-8-10 years, unka jo downward trend hai, it's a long term downward trend as far as China's milk consumption is concerned. Khas karke hame ye bhi dekhna hai kya synthetic fiber se kapas ko competition hoga, zarur hoga. There will be competition for cotton from synthetic fibers, there is no doubt at all. Khas karke crude oil jo forward positions hai, 3-4-5 साल बाद क्रूड ऑयल का जो भाव हो सकता है वो काफ़ी कम है. अभी जो $75 प्रति बैरल है उस पर मत जाइए आप. मार्केट इज विल डेफिनेटली करेक्ट इवन इन दिस ईयर इट्सेल्फ इन द सेकेंड हाफ टू $65, देन टू $60. बट 3-4 साल 5 साल आगे हम सोचेंगे तो इट विल फॉल इवन फर्दर विथ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स एंड other revolutions that are taking place in the automobile sector. Therefore, synthetic fiber se jaise crude ka bhav badhta hai, synthetic fiber will become more and more competitive. For cotton and synthetic fiber will fight for market share. This is something all of us have to remember. Next one. To ye crystal gazing mein vishwa ka jo drishya hai aisa hame lag raha hai, magar India mein kya hoga? Hum vishwa mein sabse bada utpadak to rahenge cotton ka, usme कोई शक नहीं है आगे जा कर के. और हमारा मिल्क कंजम्पशन जो बढ़ते जा रहा है आगे 5-10 साल बढ़ते ही रहेगा, ज़्यादा बढ़ेगा. और वी विल एक्चुअली बिकम द वर्ल्ड लार्जेस्ट मिल्क कंज्यूमर. चाइना सेकेंड नंबर में चला जाएगा. वी विल बिकम द वर्ल्ड लार्जेस्ट मिल्क कंज्यूमर. देयरफॉर ये एक बड़ा चुनौती है हमारे लिए. एक है उत्पादन में प्रोडक्शन में काफ़ी चैलेंजेस है,
वो जो पिछले स्लाइड में मैंने बताया लैंड कंस्ट्रेंट वाटर शॉर्टेज क्लाइमेट चेंज लो यील्ड्स एक्सेट्रा और हमारा कंजम्पशन तो ज़रूर ज़रूर डोमेस्टिक कंजम्पशन बढ़ेगा तो ये बड़ा चुनौती है सभी स्टेक होल्डर्स को इनपुट सप्लायर हो किसान हो प्रोसेसर हो जिनिंग प्रेसिंग फैक्ट्री टेक्सटाइल मिल एक्सपोर्टर्स एंड कंज्यूमर्स फॉर एवरीबडी ऑल द स्टेक होल्डर्स पॉलिसी मेकर्स इज़ अ बिग चैलेंज टू एंश्योर क्या क्या हमें क्या निश्चय करना है वी हैव टू मेक श्योर दैट इनफ कॉटन इज अवेलेबल फॉर डोमेस्टिक कंजम्पशन एंड इनफ कॉटन इनफ जेन्युइन एक्सपोर्ट सरप्लस इज जनरेटेड तो डोमेस्टिक मिल के लिए कपास मिलना चाहिए रुई मिलना चाहिए और एक्सपोर्ट जेन्युइन एक्सपोर्ट सरप्लस भी हमें उसका भी उत्पादन उत्पादन चाहिए फॉर दैट्स अ बिग चैलेंज वो चुनौती के बारे में हम सबको हमें वो महसूस करना है कि ऐसा एक बड़ा चुनौती है हमारा सामने ओके सो कैन इंडिया डू इट क्या हम इस चुनौती का सामना कर पाएंगे कैन वी सक्सीड दैट्स अ बिग क्वेश्चन इसमें एक विषय है हमारा जो कृषि क्षेत्र है इंडियन एग्रीकल्चर इज वेरी वल्नरेबल इट्स वेरी फ्रेजाइल एंड आई ऑलवेज सेड वी आर जस्ट वन बैड मॉनसून अवे फ्रॉम अ फार्म डिजास्टर इट इतना क्या बोलते हैं उसको नाजुक इट्स सो डेलिकेट इंडियन एग्रीकल्चर तो इसमें हमें हाउ टू स्ट्रेंथन द एग्रीकल्चर वन वे इज सर्टनली टेक्नोलॉजी इन्फ्यूजन और जब मैं टेक्नोलॉजी इन्फ्यूजन का बोलता हूँ मैं सिर्फ एग्रीकल्चर बायोटेक्नोलॉजी के बारे में नहीं उससे देर आर मल्टीपल टेक्नोलॉजीज वी नीड टू इन्वेस्ट एग्रीकल्चर विद मल्टीपल टेक्नोलॉजीज नॉट ओनली बायोटेक्नोलॉजी but also information technology, satellite technology, nuclear agriculture technology, and even nanotechnology for processing and for the textile industry and for food processing in particular. I was talking about nanotechnology. Therefore, this is one part, technology infusion. Second part is farmers have to stay motivated. When prices fluctuate, when farmers don't get remunerative prices, they don't even get MSP, they will be demotivated. We cannot afford demotivated farmers in this country. And the cotton sector, given the stake within the country, huge consumption demand that's going to expand, farmers have to stay motivated. They must get remunerative prices without any doubt. Therefore, cotton sector, jo hai, cotton kshetra mein, main dekh raha hoon, pichle 15-20 saal se main track kar raha hoon, ek बेडंगी रूप में चल रहा है इट जस्ट मूविंग आई थिंक इट इज नॉट फोकस्ड इट इज जस्ट अबाउट मैनेजिंग इन अ वेरी रूटीन वे इट्स अ बिजनेस एज यूजुअल ए बिजनेस एज यूजुअल मॉडल आगे जाकर के नहीं चलेगा एंड फॉर दिस इज अ सेक्टर दैट नीड्स वेरी स्ट्रांग पॉलिसी सपोर्ट दैट नीड्स स्ट्रांग रिसर्च सपोर्ट एंड इट नीड्स स्ट्रांग इन्वेस्टमेंट सपोर्ट तो ये जो पॉलिसी सपोर्ट इन्वेस्टमेंट सपोर्ट रिसर्च सपोर्ट जो चाहिए इस कॉटन क्षेत्र के लिए टू बेनिफिट ऑल द स्टेक होल्डर्स वो ये जो इंडस्ट्री बॉडीज़ है ट्रेड बॉडीज़ है जैसे सिटी है जैसे CA है इनका ऊपर एक बहुत बड़ा जिम्मेदारी है इंक्लूडिंग ऑफकोर्स इनपुट सप्लायर्स फार्मर्स ऑर्गेनाइजेशंस जिनिंग प्रेसिंग फैक्ट्रीज टेक्सटाइल मिल्स ट्रेड एसोसिएशन इंडस्ट्री एसोसिएशन On all of them, there's a huge amount of responsibility. For I think we need to think ahead, look at the challenges of the next 7, 8, or 10 years. There are opportunities, there are challenges. Opportunities are going to bring huge amount of benefits, but opportunities are not going to be available on a platter. Uske liye hame kaam karna hai, wo chunautiyon ka samna karna hai. वो जो भी चुनौती है उसका जो भी हल निकालना है हमें एंड उसके बाद ही हमें विजय हासिल होगा देयरफॉर आई वांट टू कॉशन दिस हाउस डोंट टेक कॉटन क्रॉप फॉर ग्रांटेड वी नीड टू वर्क वेरी कॉन्शियसली टुवर्ड्स द सक्सेस ऑफ द कॉटन सेक्टर जो पिछले 8-10 साल में जो भी हासिल किया है हमने वो हम शायद खो सकते हैं आगे 7-8-10 साल में बट आई थिंक वी कांट अफोर्ड to lose the momentum of cotton production, cotton consumption, and cotton export. And therefore, I think all the trade bodies, industry bodies have to work together, prepare a perspective plan, go to the policymakers,
make sure that the policymakers accept a blueprint for action, a blueprint for a policy environment for investment and for research dollars to be spent for strengthening the Indian cotton sector to become globally competitive. Thank you very much. Good luck and God bless you all. Thank you, Chandrasekhar ji. And at bang on time, he is the person who values time. अभी सवाल ये उठता है कि कॉटन ऐसे इकोनॉमी हम जानते हैं इतना सब कुछ दे सकता है और अभी हमने जो सीन देखा वो आगे एक्शन का है. वी कांट सिट बैक एंड रिलैक्स. तो व्हाट्स हैपनिंग इन द इंडस्ट्री? ऐसा कुछ नया हो रहा है जो हमें जानना चाहिए, व्हाट वी शुड नो? तो आई इनवाइट श्री विनीत जी मोता इवेज हियर. आपके लिए एक क्वेश्चन है. विद ड्यू रिस्पेक्ट टू अदर फाइबर्स, कॉटन स्टिल रिमेन्स द मोस्ट नेचुरल सस्टेनेबल एंड इको फ्रेंडली रिन्यूएबल रिसोर्स and an asset for India. What can be done to enhance the derived demand for cotton and its byproducts to benefit the entire supply chain? You have been, Prashant ji was here last year, he had demonstrated the products that you have, aur wahan se aap ek step aage, matlab cotton conclave 2018 mein aane ke baad aap isko ek step aage le gaye hain, to aisa kya naya kiya hai Gematex ne? Please share with us. See, Gematex is a integrated textile player. And we thought we are located in the center of India in the Vidarbha region, जहाँ बहुत cotton availability था और seed cotton में जो economics है कि seeds भी जो एक उसका by product है, तो उसका consumption के लिए we started scientific processing of seed, जो कि normal oil mills में जो yield आती थी कि जो cotton का जो सरकी जो बोलते हैं उसकी जो 13% की oil की yield आती है, scientific processing करने से 18% तक की yield आती है. और जो प्रोटीन सोयाबीन से जो नॉर्मली 50% मिलता था, सब लोग समझते थे कि कॉटन सीड से 37 से 45% तक की रेंज में प्रोटीन मिल सकता है. सो वी हैव स्टार्टेड ए न्यू प्लांट विच इज़ गिविंग अप टू 55% प्रोटीन इन कॉटन सीड. वाओ, एक्सीलेंट. सो यस, एंड वी आर एक्सपोर्टिंग दैट ऑल्सो टू वेरियस कंट्रीज. बट अभी भी काफ़ी सारे अलग अलग कंट्रीज़ में रिस्ट्रिक्शंस है. सो द गवर्नमेंट नीड्स टू वर्क आउट कि ये जो रिस्ट्रिक्शंस है जो भी इम्पोर्टिंग कंट्री में वो थोड़े से हट पाए. एंड कॉटन की इकोनॉमिक्स ऐसी है कि कॉटन इज़ ए ट्रांसपोर्ट हैवी प्रोडक्ट, यानी बहुत ही लाइट वेट है, तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इज़ वेरी इम्पोर्टेंट. तो फार्मर्स का रियलाइजेशन इम्प्रूव करने के लिए जितना लोकल वैल्यू एडिशन होगा, लोकल कंजम्पशन होगा, उसका एडवांटेज फार्मर्स को मिलेगा. तो वो हमने इंश्योर करना है कि कोई भी चीज़ जो प्रोड्यूस हो रही है वो लोकली कंज्यूम हो जाए, लोकल वैल्यू एडिशन हो जाए, ताकि अल्टीमेटली नेट इनफ्लो टू फार्मर्स इज़ इंक्रीज्ड एंड टू द इंडस्ट्री इज़ ऑल्सो इंक्रीज. जैसे कॉटन सीड ऑयल का अगर प्रोडक्शन एक एरिया में हो रहा है बट कंजम्पशन बहुत सारे एरिया में नहीं है कॉटन सीड ऑयल का. हमने बहुत एक पेपर भी बनाया है जिसमें कॉटन सीड ऑयल के काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं कंपेयर टू अदर ऑयल्स, बिकॉज इंडिया इज़ डिपेंडेंट ऑन इम्पोर्ट्स ऑफ ऑयल. तो अगर लोकल प्रोडक्शन बढ़ता है ऑयल्स का तो इम्पोर्ट्स भी सब्स्टिट्यूट होता है. सो दिस विल हेल्प द ओवरऑल कंट्री एज ए होल. इट विल सेव सो मच वैल्यूएबल फॉरेन एक्सचेंज फॉर इंडिया. एंड अल्टीमेटली कोई भी वैल्यू एडिशन होगा तो इसका नेट इम्पैक्ट कंट्री का होगा, चाहे फार्मर का हो, चाहे इंडस्ट्रीज का, एंड ओवर टाइम जो भी वैल्यू चेन में पार्टनर्स है उनका होता ही है. दिस इज आवर एक्सपीरियंस. थैंक यू, थैंक यू विनीत जी. सी द थॉट, इतनी यंग एज में ये समझ चुके हैं कि कॉटन इतना इकोनॉमिकली गिविंग क्रॉप है, देने वाला क्रॉप है. ये लेना बैंक नहीं है, देना बैंक है. तो क्या हम इनफ ले पाए हैं? एंड दिस टू ब्रदर्स, प्रशांत जी, विनीत जी ने और इनकी फैमिली ने अपने ट्रेडिशनल माइंडसेट से निकल कर, हम जहाँ हैं वहाँ रहना, चल पड़ी गाड़ी, चल रही है तो खुश है. दे चेंज द ट्रैक, रिमेनिंग इन द सेम फील्ड और वैल्यू एडिशन की तरफ वो गए. तो वी थैंक यू. कॉटन कॉन्क्लेव 2018 आपने किया, आपने क्या पाया? बहुत सारे लोग पूछते हैं अभी, लोगों को आपने बुलाया, जमा किया, बहुत अच्छी बातें हुई, लेकिन क्या हुआ? आपने देखा चार एग्जाम्पल, ऐसे ग्लैरिंग एग्जाम्पल आपने देखे. अगर लोगों को मौका दिया जाए, हम सब एक एक थॉट लीडर इस हॉल में क्या नहीं कर सकता है, ये हम में से ही किसी ने किया है. जो लास्ट ईयर यहाँ आए थे, कुछ नया उन्होंने देखा और एक लेवल आगे अपने आप को, अपनी इंडस्ट्री को और अपने देश को लेके गए. आई रिक्वेस्ट श्री गोविंद जी वेराले ऑफ सिटी CDRA, आप आइए और आप कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी क्या करें, बिकॉज इनका स्टडी बाय प्रोडक्ट्स पे बहुत ही अच्छा है.
he also teaches trains on byproducts. हम लोगों का सिटी सीडीआरए का एक प्रोजेक्ट है वर्धा डिस्ट्रिक्ट में 14,000 फार्मर्स वी हैव अडॉप्टेड और उसका उन्होंने हर जगह पर हर विलेज में हमने 100 फार्मर्स अडॉप्ट करके उनको वन टू वन एडवाइस करके उनका इनकी मतलब प्रोडक्शन गवर्नमेंट से अबाउट 50% इंक्रीज किया है. हमारे कन्वर साहब पटोड़िया साहब यहाँ पे है उनके मार्गदर्शन से पूरा काम हम कर रहे हैं. वैसे भी मतलब वो कपास का जो पराठी वो जला देते हैं वो न जलाते हुए हम उसको बायो प्रोडक्ट करके उसका बायोकोल और उसको मतलब कंपोस्टिंग करके किसानों को एडिशनल इनकम के बारे में हम लोग कोशिश कर रहे हैं. दूसरा इम्पोर्टेंट एक ये है कि हम लोग जो हमेशा लीन परसेंट जो देखते हैं हमने हर साल में करीबन 50 वेराइटीज़ हम लीन की मतलब वेराइटीज़ का टेस्ट करते हैं तो अबाउट तो 50 में से करीबन हमारे पास में 22 वेराइटीज़ ऐसी निकली है कि जिसका लीन परसेंटेज 36 के ऊपर है 36 to 42. किसानों को लेकिन जो अभी जो कपास का रेट जो लेते हैं वो किसानों के लिए फ़ायदेमंद जो बातें होना चाहिए इसके लिए मैं बोल रहा हूँ. अगर उनका लीन परचेज के हिसाब से लीन परसेंट के हिसाब से उसका अगर रेट दिया जाए तो किसानों को काफ़ी फायदा मिल सकता है. और वैसे हमने हमारे प्रोजेक्ट में हमारे वर्धा डिस्ट्रिक्ट में पुलगांव में हम लोगों ने मतलब किसानों को बुलवाया है और वहाँ पे एक फैक्ट्री में ला के 80 ट्रॉलीज के वो जीनिंग प्रेसिंग फैक्ट्री वाले को बोला है कि आप अपना टेस्ट कर दीजिए और उन्होंने कपास सैंपल लाया 20-20 किलो निकाला करीबन जो 35% बेस के ऊपर उन्होंने बोला कि 100 रुपीज़ पर क्विंटल हम ज़्यादा देंगे करीबन 37 to 42% तक लीन परसेंट ज़्यादा मिला है. 200 से 700 रुपये पर क्विंटल मतलब एक ट्रॉली में 7,000 से 18,000 रुपये ज़्यादा मिला है. तो मेरा इंटरेस्ट यही है फार्मर्स के लिए कि लीन परसेंट के ऑन द बेसिस ऑफ लीन परसेंट कपास डिसाइडेड. थैंक यू गोविंद जी. वेरी इंपॉर्टेंट व्यूज़ के फार्मर को आप उस तरह नहीं तो उस तरह अपने फ़ायदे के लिए तो उनको सपोर्ट कर ही सकते हैं. फ़ायदा तो अल्टीमेटली आपका है. और एक और प्रोजेक्ट सिरकॉट में चल रहा है क्रिस्टलाइन सेल्यूलोज का. सुरेश जी कोटक आप कुछ इसके बारे में शेयर करना चाहेंगे. द लॉट ऑफ वर्क बहुत काम किया हुआ है सरकॉट ने. यहाँ सरकॉट वाले यहाँ बैठे हैं. मैं एक प्रश्न ऐसा करना चाहता हूँ कि व्हाट सरकॉट अप्लाइड रिसर्च जो कर रही है उससे कॉटन का मूल्यवर्धन दोनों बाजू का कॉटन में 67% सीड्स और 33% कॉटन ब्रॉडली तो 67 सीड का जो इकोनॉमिक्स है उसका जो वर्किंग सरकॉट ने किया है और लेकिन लोग उसका एडवांटेज नहीं लेते हैं. अभी तीन वर्ष पहले प्रशांत जी और विनीत जी आए और इसका एडवांटेज लेना चालू किया. उनको मैं ले गया था प्रशांत जी के साथ एक बरस में बैठा हूँ उनको ले गया था और उधर से एडवांटेज देखा. अभी सरकॉट ने और से डेवलपमेंट किया है और मिल्स यहाँ मिल ओनर भी बैठे हैं संजय जी पीपल मिल्स नहीं देख रही है कि उनके लिए ऑन द हाई वैल्यू एडिशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सरकॉट और हमारे साइंटिस्ट क्या काम कर रहे हैं. परदेश से आके लोग देखते हैं कि इंडिया में क्या काम हो रहा है. हमारा खुद का यहाँ माटुंगा जाके हम लोग नहीं देखते. मैं सरकॉट का एक एक प्रोग्राम में जाता हूँ और अप्लाइड रिसर्च ऑन बोथ द साइड्स ऑन द सीड साइज एंड दिस आपको कितने को मालूम है कि अभी देयर वॉज ए फंक्शन कीर्ति राठौड़ करके एक हमारा साइंटिस्ट बंदा अमेरिका में बैठा है और कीर्ति राठौड़ ने गॉसिपल को दूर कर दिया है. हम जानते हैं कि कॉटन का सीड का वैल्यू प्रशांत भाई अपने वैल्यू कम क्यों होती है गॉसिपल के हिसाब से विनीत भाई लेकिन ये गॉसिपल दूर हो गया है. अमेरिका में लबक में टेक्सास रिसर्च में ये काम हो गया है तो उससे सोयाबीन का रिप्लेसमेंट हम DOC से कर सकते हैं एंड DOC ऑफ कॉटन सीड इज 1/5 कॉस्ट में लो है. इतना हमको एडवांटेज मिल सकता है. मेरे हिसाब से ये काम धेनु अपने शास्त्र में है. ये काम धेनु सीड्स है. अभी लेटेस्ट डेवलपमेंट जो इसने किया है वो दैट इज़ रिमार्केबल. कॉटन का लिंट से जो सेल्यूलोसिक नानो टेक्नोलॉजी जो बना है आई रिकमेंड संजय भाई आई रिकमेंड एवरी वन ऑफ यू आप देखो कि कॉटन सीड का लिंट में से
जो वैल्यू प्रोड्यूस हो रहा है सीमेंट का, एविएशन का, उसका कम से कम 50 उपयोग नहीं, अभी तो कंप्लीट रिमूवल हो गया है, आपने किया था उससे भी आगे कीर्ति राठौड़ गया है और आपने पहला किया था। देखिए लाइव डिस्कशन हो रहा है, हिज डॉक्टर नाचने फ्रॉम सिरकॉट नाचने यूएसए में किया है, इंडिया वी हैव अचीव्ड अप टू लेवल वेयर इट कैन गो फॉर फिश एंड ऑल दैट। अपना उसमें उसका जो फीड में अंडरस्टैंड वन थिंग, वन बेल ऑफ कॉटन कैन प्रोड्यूस डायरेक्टली इनडायरेक्टली 5 एम्प्लॉयमेंट जॉब्स बढ़ सकती है। मेरे पास स्टेटिस्टिक्स है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने वर्ल्ड बैंक के साथ एक रिपोर्ट बनाई थी, आई वॉज चेयरमैन ऑफ दैट, और हम लोग ने ये साबित किया हुआ है कि 5 आदमी की रोजगार बढ़ सकती है। इतनी ताकत रूई में है, ये काम देनु है, ये वटवृक्ष है। और ये जो आपको मैंने बोला सेल्युलोसिक, जो सेल्युलोसिक नैनो टेक्नोलॉजी, उसके अंदर आप जाके एक एक आदमी को देखने के लिए मैं आपको अर्ज करता हूँ कि हिंदुस्तान के पास समृद्धि कितनी बढ़ सकती है। हिंदुस्तान बहुत आबाद हो सकता है, हमें हमारी आँख खोलना है। एक इन्होंने संस्कृत में शुरुआत किया है तो मैं एक संस्कृत श्लोक बताऊंगा, आत्मने आत्मनो बंधु आत्मने रिपु आत्मनो, हम हमारा उद्धार हम खुद ही कर सकते हैं। थैंक यू सुरेश भाई, दैट्स ऑल। ही सुरेश भाई नोन एज द कॉटन मैन, द भीष्म पितामह ऑफ द कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री, आज वो खड़े होके अगर इस प्लेटफॉर्म पे बताते हैं कि ये सोने की खान है हमारे पास और इतने पास में है, जो एक रिसर्च इंस्टीट्यूट में काम हो रहा है, बैंग इन द सेंटर ऑफ मुंबई, माटुंगा तो कहीं से भी जाओ, हार्ट ऑफ मुंबई है, वहाँ पे ये नैनो क्रिस्टलाइन सेल्यूलोस पे जो काम हो रहा है, बिल्डिंग मटेरियल में, जियो टेक्सटाइल में, कहाँ कहाँ कॉटन के एप्लीकेशंस नहीं हैं, तो अब इंडस्ट्री के लिए ये एक एक इनविटेशन और एक चैलेंज सुरेश भाई ने डाला है कि क्या आप इस चैलेंज को लेके जो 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 गीमा टेक्स ने ऑलरेडी ले लिया है और जो सिटी सीडीआरए दिखा रहा है इसको आगे लेके जा सकते हैं। तो नाउ वी कम टू द सेकंड बर्निंग क्वेश्चन यहाँ से, और इस क्वेश्चन को ओपन करने के लिए वापस सुरेश भाई को मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि टेक्सटाइल और इन्वेस्टमेंट, ये रिश्ता तो सबको पता है, हैवीली हाईली कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री, पैसों के बिना टेक्सटाइल मिल डालना कोई सपने में भी नहीं सोच सकता है, एक जीनिंग इंडस्ट्री डालना तो 4 से 5 करोड़ रुपया चाहिए मिनिमम। गोपाल जी, एक जीनिंग इंडस्ट्री डालना है तो कितना इन्वेस्टमेंट होता है मिनिमम? मिनिमम एक आपको रेगुलर आप एक फैक्ट्री ओनर कहलाने के लिए 5 करोड़ रुपया। गोपाल जी डायरेक्टर कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया, जिनर भी हैं, 5 से 6 जिनिंग फैक्ट्री चलाते हैं, इज अ स्पिनर ऑल्सो, और एक स्पिनिंग मिल डालने के लिए संजय जी मिनिमम 100 करोड़ के बिना, सिर्फ 100 करोड़ में जी स्पिनिंग फैक्ट्री डाल रहे हैं। जस्ट इमेजिन इंडिया के फार्मर का एवरेज इनकम 6,732 रुपया पर मंथ, और वो ऐसा प्रोड्यूस बनाता है जो 60% कॉस्ट है ऐसे इंडस्ट्री का जिसको डालने के लिए 100 करोड़ रुपए लगते हैं। तो किसानों अपनी कीमत को समझो, आपके बिना ये 100 करोड़ 100 कोड़ी हो जाएंगे। एंड इंडस्ट्री प्लीज बी अवेयर दैट दिस इज द अपॉर्चुनिटी दैट वी हैंड होल्ड द फार्मर्स for, yes. भाई, there are farmers here, जो चाहते हैं कि ये सब सारा हो जाने के बाद में आप उनको सुनिए जी, मोस्ट ऑफ देम आर लॉस्ट, यहाँ पे जो हो रहा है ये हमारे लिए नहीं है, दिस इज ऑल फॉर द वैल्यू एडिशन। सर आपकी बात मैं समझ रहा हूँ, लेकिन मैं आपको इनवाइट करता हूँ कि इस बात को समझिए, ये सब मैं सोच समझ के कर रहा हूँ, किसान यहाँ हैं, कुछ लोग अंग्रेजी में भी बात कर रहे हैं दादा, लेकिन अगर अपनी कीमत हम खुद नहीं समझेंगे, किसान को कल दिखाना है, आज तो वो देख रहे हैं। बात कहने की वजह ऐसे है कि यहाँ से कुछ लोग चाहते हैं कि हम अभी निकल जाएं यहाँ से,
तो हमने उनको रिक्वेस्ट किया कि आप होल्ड कीजिए जी, आपको जो भी प्रश्न है जो आप इतना दूर चल के आए हो जी, आपको नहीं मिला है तो मांगिए, मनीष भाई ने हमको इनवाइट किया, हम उनसे मांगेंगे और वो हमको देंगे जी, बस यही मैं आपको बताने के लिए खड़ा। थैंक यू फॉर स्टैंडिंग अप एंड स्पीकिंग योर माइंड, दैट्स व्हाट वी आर हियर फॉर, एवरीबॉडी शुड डू दैट। जसमेर जी हमारे बीच में, आई वुड लाइक टू आस्क यू अ क्वेश्चन। शी इज फ्रॉम IDH, अ सस्टेनेबिलिटी प्रमोटिंग कंपनी हु मेक्स टाई अप्स। एंड जसमेर जी प्लीज टेल अस, हिंदी में बताइए ताकि किसान भी पता चले कि जब भी एग्रेरियन क्राइसिस होता है तो उसका अनएम्प्लॉयमेंट से या एम्प्लॉयमेंट से कोई रिलेशन बनता है? एक्चुअली हमने अभी इनफैक्ट हम अपने सर्वे के बीच में हैं, तो वी हमने अभी अभी ये स्टार्ट इनफैक्ट स्टडी करना शुरू ही करा है, बट वी डू हमें समझ इतनी सो समझ आ रही है कि एक्चुअली जब एग्रेरियन क्राइसिस होता है इट इज़ उसका काफ़ी इम्पैक्ट पड़ता है आउट माइग्रेशन पे। तो फर्स्टली ये इसका ये इम्पैक्ट पड़ता है कि जो फार्मर्स हैं जिनको पहले ट्रेनिंग मिली हुई है, लेकिन अगर वेदर के इम्पैक्ट से, वाटर के इम्पैक्ट से या मार्केट प्राइसेस के डिप्रेशन होने के इम्पैक्ट से अगर वो उनको छोड़ना पड़ता है या फार्मिंग छोड़ना पड़ता है, इसके काफ़ी मतलब मेजर इम्पैक्ट भी हो सकते हैं और फिर आगे चल के लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट भी हो सकते हैं। क्योंकि वॉट हैपन्स इज फर्स्टली जो फैमिली रह जाती है जिनको फार्म्स छोड़ के उनको फार्म्स की देखभाल करनी पड़ती है, बट एक्चुअली उनके पास इन्फॉर्मेशन या ट्रेनिंग नहीं रहती, तो इसका जो लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट ये होता है कि आउट माइग्रेशन के वजह से जिनको पता है कि क्या एक्चुअली होना चाहिए फार्म पे, उनको रिसोर्सेज नहीं मिलते या वेदर की इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती, उस एग्रेरियन क्राइसिस के वजह से जो क्वालिफाइड फार्मर्स हैं उनको फार्म छोड़कर यू नो दे हैव टू लीव इट टू फैमिलीज या फैमिली मेम्बर्स जिनको एक्चुअली वो इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती, तो उसका लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट क्या होता है कि एक्चुअली फार्मिंग प्रैक्टिसेस का नॉलेज ट्रांसफर आगे नहीं बढ़ हो नहीं पाता। हाँ, सो दैट इज़ वन एस्पेक्ट। तो वही है कि एग्रेरियन क्राइसिस अगर एटलीस्ट इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट कि अगर इफ़ वी हैव टू कीप यंग पीपल जो यंगर फार्मर्स हैं हमारे, अगर हमें उनको ज़्यादा इंथ्यूजियास्टिक या उनको ज़्यादा जोश देना चाहिए फार्मिंग में, तो वी हैव टू ब्रिंग टेक्नोलॉजी, वी हैव टू ब्रिंग वेदर इन्फॉर्मेशन, वी हैव टू ब्रिंग मार्केट इन्फॉर्मेशन, प्राइसेस, हाउ टू ट्रेड, वी हैव टू ब्रिंग सर्विसेज, एंड दिस इज़ द वे यू हैव टू मेक फार्मिंग अट्रैक्टिव। कि फार्मिंग जो है मतलब वो चॉइस होनी चाहिए, फार्मिंग तभी करो अगर तुम मजबूरी नहीं होनी चाहिए। थैंक्स अश्मेर जी, पॉइंट वेल पुट। आउट ऑफ इंटरेस्ट अगर आप कुछ करते हैं तो एक अलग बात होती है, आउट ऑफ कंपल्शन करते हैं तो आप मौका ढूंढते हैं यहाँ से कब निकल जाऊँ। एक इंजीनियर को बैंक में जॉब पे लगाएंगे तो वो पहला मौका ढूंढता है वहाँ से निकलने का, क्योंकि उसकी एक्सपर्टीज नहीं है। दैट व्हाट शी मेंट। नाउ द नेक्स्ट सेशन व्हाट वी मेंट इज, संजय जी ने बताया 100 करोड़ रुपीज़ एक स्पिनिंग मिल, टेक्सटाइल मिल डालने को लगते हैं। गोपाल जी ने बताया 5 करोड़ से 7 करोड़ मिनिमम एक जिनिंग फैक्ट्री डालने को लगता है, ह्यूज इन्वेस्टमेंट। तो पैसे तो घर के बैंक के लग रहे हैं, लेकिन आर द इन्वेस्टर्स इंटरेस्टेड? क्या उन्हें आप में इंटरेस्ट है आपको आगे ले जाने में? क्योंकि पैसों के बिना तो ये इंडस्ट्री चल नहीं सकती, नो वे। तो आई इनवाइट सुरेश भाई, प्लीज़ शेयर ऑन व्यू हाउ टू मेक टेक्सटाइल द डार्लिंग ऑफ इन्वेस्टर्स। यहाँ से आपको ओपन करना है और फिर हम हमारे बीच इन्वेस्टर्स भी हैं और टेक्सटाइल मिल्स भी हैं, बट सुरेश भाई एक होलिस्टिक व्यू के ये ज़रूरी क्यों हैं? देखिए किसी भी चीज़ के लिए आज की दुनिया ऐसी है कि इन्फॉर्मेशन सब जगह अवेलेबल है, लेकिन हम इन्फॉर्मेशन को यूटिलाइज नहीं कर, क्योंकि उसको इन्फॉर्मेशन का बड़ा दोत पड़ रहा है। तो इन्फॉर्मेशन को पकड़ के उसको कैसे फोकस करें, जैसे लेज़र बीम को हम फोकस करते हैं, ऐसे जब तक हम इन्फॉर्मेशन को फोकस नहीं करेंगे तब तक हम कुछ पा नहीं सकते। हिंदुस्तान की इतनी ताकत है मेरे हिसाब से कि हिंदुस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री जूने में जूनी, स्किल अच्छे में अच्छा, साइंटिस्ट में जो सरकोट में देखता हूँ, मेरा अनुभव रिपीट करता हूँ, मैं सरकोट के साइंटिस्ट को देखता हूँ और तब मैं अमेरिकन साइंटिस्ट को कंपेयर करता हूँ, तो मेरे को लगता है कि इंडिया के साइंटिस्ट बहुत ज़बरदस्त इंटेलिजेंट लोग हैं
और मैं इतना कह सकता हूँ, तभी मुझे जवाहरलाल नेहरू का एक स्टेटमेंट याद आता है कि दी मॉडर्न इंडिया, मॉडर्न इंडिया में दिस साइंटिफिक इंस्टीट्यूशंस आर टेम्पल्स एंड द साइंटिस्ट आर द हाई प्रीस्ट, दे आर द हाई प्रीस्ट. तो हमें ये विचार करना है, आज भी जो हमारा डिस्कशन हुआ, क्या हुआ कि भाई सीट्स, सीट्स में गुड प्रेजेंटेशन, वेरी रिमार्केबल प्रेजेंटेशन, उनका एक ही शब्द वॉट वॉज वेरी इंपॉर्टेंट आउट ऑफ दैट थिंग वॉज जेनोमिक्स, माने टेक्नोलॉजी ऑफ ए काइंड विच कैन गिव अस डिज़ाइनर डिज़ाइन कॉटन, माने हमको जो चाहिए, माने उस टाइप का हमको रुई मिल सके. तो डिज़ाइनर कॉटन इज़ ए गुड कॉन्सेप्ट. आपने सबने देखा कि इन्होंने जो ये जैकेट पहनी है, आपको मालूम है ये नेचुरल कॉटन से है, माने ये कलर नेचुरल है, रंगा गया नहीं है. आपको किसी को ये मालूम है, ये सरकोट ने उनका इनक्यूबेशन सेंटर में ये प्रमोट किया हुआ है. और ऐसे ऐसे आइडिया हमारे पास साइंटिफिक हिंदुस्तान में पड़े हैं. देर इज़ अ मैगजीन कॉल्ड इन्वेंशन इंटेलिजेंस, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पढ़ती ने प्रोड्यूस करते हैं. इतनी आइडियाज़ हमारे पास हैं जिसको जुगाड़ टेक्नोलॉजी कहते हैं. लेकिन लेट मी टेल यू, हमारी एंटरप्रेन्योरशिप अभी भी वीक है. हमारी मिले, मैं क्रिटिसाइज़ नहीं करता हूँ, लेकिन हम लोग एक जुने ज़माने में, बादशाही ज़माने में, जब मिलो एक मालिक और जागीरदार कहलाते हैं, मैं दिस इज़ नो क्रिटिसिज्म प्लीज़, बट वो जागीरदारी अभी भी गई नहीं है. तो आज हमें नए ज़माने के साथ कदम मिलाना है. इन्वेस्टमेंट कैन बिकम एब्सोल्युटली फ्रूटफुल. नई चीज़, बेन आपने भी बहुत अच्छा बताया कि बहुत सी टाइप की खेती हो सकती, जैविक खेती हो सकती है, बहुत से टाइप के एक्सपेरिमेंट्स, टेक्नोलॉजीज आर अवेलेबल ऑल अराउंड द वर्ल्ड. ये गॉसिपल निकल गया है, यहाँ किसी ने कहा कि हमारे सीड्स में कॉटन सीड ऑयल के लिए, निशांत ने जो बोला अभी, कॉटन सीड ऑयल का एक आपको बताऊं कि आज आंध्र में सब मिले कमा रही है, क्योंकि उनके पास बैकवर्ड इकोनॉमिक्स है, बैकवर्ड इकोनॉमिक्स में उनको कमा रहे हैं और उनको पैसा मिल रहा है. तो मेरा ये कहना है कि इसमें इन्वेस्टमेंट, उन लोग ने इन्वेस्टमेंट किया है, तो ये इसी हिसाब से हमें पैसा मिल सकता है, गरीबी दूर हो सकती है, और हम सब साथ मिल के काम करें और ज़रूर बरकत इधर है, किसान, इंडस्ट्री, साइंटिस्ट, और हम लोग सब व्यापारी तो इंडस्ट्री में साथ आ गए, हम लोग साथ मिल के काम करेंगे तो हमारा जय है, हमारा जय है. जय किसान, जय जवान और जय साइंटिस्ट. थैंक यू. थैंक यू सुरेश भाई. द ओपनिंग स्टेटमेंट, अगर टेक्सटाइल्स को इन्वेस्टर्स फ्रेंडली बनाना है तो कुछ इनोवेशन तो करते ही रहना पड़ेगा. वी हैव टू ग्रो एंड वी हैव टू कीप ऑन ग्रोइंग. चंद्रशेखर जी, वुड यू लाइक टू ऐड सम वैल्यू टू दैट? थैंक यू सुरेश भाई फॉर योर वेरी लर्नड व्यूज ऑन मेकिंग टेक्सटाइल द डार्लिंग ऑफ इन्वेस्टर्स. दैट्स व्हाट इज द टॉपिक. Why should anybody invest? पूंजी क्यों लगाते हैं लोग? Because they expect good returns. For if you want to make textiles the darling of investors, textiles must give the investors good returns. Is it happening today? Is a big question. If it is not happening today, क्यों नहीं हो रहा? That's the key that we need to unravel the mystery. That's number one. पूंजी निवेश करने वाले इन्वेस्टर को कब इस क्षेत्र में इंटरेस्ट आएगा, टेक्सटाइल सेक्टर में इंटरेस्ट आएगा? इट विल नॉट हैपन अंटिल एंड अनलेस इंडियन टेक्सटाइल्स बिकम ग्लोबली कॉम्पिटिटिव. ग्लोबल, व्हाट इज ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस? मेरा एक खुद का डेफिनेशन है ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस का. आई वुड डिफाइन ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस एज the ability to produce globally acceptable quality at globally comparable cost.
if India attains the ability to produce textiles that is of globally acceptable quality, at globally acceptable cost, we will become globally competitive. And when we become globally competitive, investors will certainly come. I have absolutely no doubt at all. This is number one. Number two, global competitiveness need not mean that we should be looking at the global markets for Indian textiles. No. The domestic market itself is expanding. Given the size of the population, growth of the population, increase in incomes, change in lifestyles, there's a huge untapped potential demand within our country for textiles. I think we are not leveraging that demand. And therefore, I would think actually the entire textile sector needs an absolutely visionary leadership, very passionate leadership to take this industry forward over the next 10 or 12 years, because I believe in the potential of this sector. It must become globally competitive. It will become the automatically become the darling of investors. Thank you. Thank you, Chandrasekhar ji. The next obvious question would go to Sanjay ji Jain, President of the Confederation of Indian Textile Industry. Sabhi mile inke list mein hai jinke ye president hai. Sanjay ji, please come forward. I have some rapid fire questions for you. Ji, aap ek hi choice lena hai, aap do choice nahi le sakte. Yeah. Right, Shri Sanjay ji Jain is based in Kolkata. Unka ek paon Delhi aur ek paon Coimbatore rehta hai. Abhi luckily hamare beech hain, specially for this cotton conclave. Sanjay ji, what will attract investors as per you? Scaling or profitability? Profitability, if you're talking of spinning mills. Okay, fine. If you're talking of garments, scalability. Okay, so if it's spinning, it's profitability. If it's garments, it's scalability. More number of products or niche product? Investor, aapke hisab se investor kya dekhte hai? More number of products or niche product? Investor dono dekhte hain. Actually this dono ka choice hi nahi aapka. So fir niche products. Niche product, okay. Investor look for niche product. Integrated unit or standalone specialized unit? Actually, आप जो questions पूछ रहे हैं, दोनों ही को tick off करना जरूरी है. It's a matter of perspective. देखिए दोनों choice एक साथ लेना नहीं possible है ना? इसीलिए आप क्या सोचते हैं कि भी investors क्या देख रहे हैं? फिर ठीक है अगर if you want to choose the better of one. I don't want to choose your choice to choose. No, you're forcing me to choose one of them. Yes, I'm forcing you to choose one. Then I'll say it's more niche. Okay, niche. मतलब specialized niche. Specialized standalone is better than integrated. Sir, now as per you. I won't say it's better than integrated. No, no, that is your perspective, what the investors would think, right? So, Sanjay ji, thank you for participating in the rapid fire question. Now, please share your views on how you think you perceive the investors. I'll give a very general answer, which will probably hold true everywhere, not only for textiles. Like, we have to understand two things. First of all, textiles is a matured industry. It's an industry, it's a century-old industry. We should not compare it to the new-age, fast-moving industries. So, aapke jo profit margins rahenge always are always going to be narrow unless you, as he asked me, you get into something very, very niche, like Vineet has got into, something very niche. Aur niche karne ke liye aapko shiddat se uske saath judna padta hai and you really need to work towards it. If it was so easy and so obvious, तो फिर वो निश नहीं रहते हैं. सो प्लीज रिमेंबर, आई पर्सनली फील अगर हमारा बिजनेस जैसे 100 का है तो 80 और 90 वी डू आर ब्रेड एंड बटर, बट ऑलवेज 5, 10 और 15% वी शुड गो अहेड एंड डू समथिंग निश, डू समथिंग डिफरेंट. और आई स्ट्रांगली बिलीव अपने हम बड़ी चीजें ठीक है, ग्लोबलाइजेशन ये वो दिस ऑल कोई ना कोई कर रहा है, इट इज हैपनिंग एट आवर माइक्रो लेवल. हमारे घर में अगर हम अपने आप को एक सवाल रोज पूछ सके और उसका जवाब ढूंढने की कोशिश करें, अ लॉट ऑफ आवर प्रॉब्लम्स विल बी सॉल्व्ड. वो क्या है, हाउ व्हाट कैन वी डू टुडे व्हिच इज बेटर एंड डिफरेंट फ्रॉम येस्टरडे. यू नो इट मे बी वन स्मॉल स्टेप, मे बी फ्रॉम 42% यू गेट 41.9% और 42.1%, दैट्स नॉट इम्पोर्टेंट. अपने और मैं इसका एक एग्जांपल, टुडे इज द वर्ल्ड, पहले हम कहते थे चेंज इज द ओनली कांस्टेंट,
मतलब परिवर्तन ही एक चीज है जो हमेशा रहनी है. आज मैं कहूंगा सिर्फ चेंज से कुछ नहीं होगा, आपको डिस्ट्रप्टिव होना पड़ेगा. और लोग सोचते डिस्ट्रप्टिव होने के लिए हम आम आदमी हम कैसे डिस्ट्रप्टिव होंगे. अरे हमारे पास तो कोई टेक्नोलॉजी नहीं है, वी आर नॉट अ साइंटिस्ट, व्हाट कैन वी टू बी डिस्ट्रप्टिव. तो मैं दिवाली, अपने सब दिवाली मनाते हैं आजकल कलकत्ता में, तो मोटा मोटी बैन हो गया है. अपने लड़ी, अगर आपको ध्यान होगा, लड़ी कहते हैं यहाँ पर या क्या कहते हैं पता नहीं, छोटे छोटे बॉम्ब से लड़ी बनती थी और एक चॉकलेट बॉम्ब होता था. अगेन नेम्स में भी डिफरेंट, जो आवाज एक लड़ी कॉन्स्टेंटली करती थी वो एक चॉकलेट बॉम्ब नहीं कर सकता था. सो इवन इफ यू कॉन्ट मेक दैट बिग चेंजेस डिस्ट्रप्टिव ओवरनाइट लाइक अ चॉकलेट बॉम्ब, अगर आप छोटी छोटी चेंजेस को सीरियली और सिक्वेंशली करेंगे, आपका इम्पैक्ट विल बी लाइक अ लड़ी एंड मच मोर देन अ डिस्ट्रप्टिव बॉम्ब. सो प्लीज, और आई कैन स्पीक वन आवर ऑन दिस विद सो मेनी एग्जाम्पल्स एंड रियल लाइफ एग्जाम्पल्स कि लोगों ने क्या क्या चेंजेस किए. और मैं एक एग्जाम्पल आपको बोलूंगा जो एक स्टूडेंट ने किया था, मतलब कॉलेज से निकला हुआ. ही हर्ड वन ऑफ माई टॉक इन IIT थिंग. ही कॉल मी आफ्टर वन मंथ, सॉरी टू टेक योर टाइम, आई थिंक सो इट्स अ बिग माइंड चेंज. शेयरिंग एन इंस्पिरेशनल एग्जांपल. उसने फॉर ही कॉल मी आफ्टर वन मंथ, सर सर कैन आई स्पीक टू यू, आई एम रवि स्पीकिंग. आई से सर आई हर्ड योर टॉक. तो मैंने कहा हाँ ठीक है भाई. बोला सर मैंने प्यूमा कंपनी में अप्लाई किया था, जूतों की कंपनी, वॉज अ सीए. हम बोले सर मैंने आपकी बात सुन के मैंने सोचा कुछ दूसरा करते. आपने हमेशा कहा वेद स्टेक्स आर नॉट वेरी हाई, लेट्स टेक अ रिस्क. क्या फ़र्क पड़ेगा 100 में अगर 5% मार्क्स में आपने कुछ गड़बड़ भी कर दिया, जीरो भी मिला, क्या फ़र्क पड़ा. सो सर मैंने अपना प्यूमा में जो CV बनाया, मैंने शू सोल के डिज़ाइन से बनाया. एंड आई पुट पॉइंट, दिस इज अ रियल लाइफ स्टोरी एंड नॉट टुडे, 5 साल पुरानी कहानी है. एंड आई पुट माई पॉइंट्स जस्ट लाइक शू के डिफरेंट पार्ट्स होते वैसे. एंड आई गॉट अ कॉल फ्रॉम द HR हेड ऑफ प्यूमा इंडिया. तो मैंने कहा कॉन्ग्रेचुलेशंस. बोले सर मुझे जॉब नहीं मिला. तो मैंने सोचा फिर भाई ये क्यों फ़ोन किया है. बोला सर ही कॉल्ड मी टू टेल मी आई हैव नेवर सीन सच क्रिएटिविटी, सच बोल्डनेस इन एन एप्लीकेंट एवर इन माई 20 or 25 years करियर. एंड आई थॉट टूडे इफ आई डोंट कॉल यू एंड टेल यू दिस, यू विल लूज ऑल दैट स्पिरिट, दैट इग्निशन इन यू, बिकॉज यू थिंक ये करने के कारण शायद मुझे जॉब नहीं मिला. मतलब जॉब इसलिए नहीं मिल रहा है बिकॉज वी ओनली टेक फर्स्ट टाइम पास आउट CS. हर कंपनी का कईयों का होता है. मैं सर 3-4 बार में गुड़कते गुड़कते पास हुआ था. सो दिस इज जस्ट वन एग्जाम्पल. सो आई जस्ट लीव यू विद वन मैसेज, फॉरगेट वॉट अदर्स आर डूइंग. दुनिया बहुत बड़ी है, सबको कुछ ना कुछ करना है. आप अपना घर, अपने गवर्नमेंट क्या करिए, वो सिटी CII फिक्की CII बहुत सारी संस्था उन पर छोड़ दो. रोज सुबह उठा के दिमाग में लाओ सरकार ये नहीं कर रही है, वो नहीं कर रही है, प्रोडक्टिविटी नहीं है, फंड नहीं दे रही, ये सब छोड़ दीजिए. आपको कभी कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है. हम करते रहेंगे, हमें चुना गया है, मेरे बाद में और कोई आएगा, हमसे जो बेस्ट बनेगा हम करते रहेंगे. द वर्ल्ड इज वेरी कॉम्प्लिकेटेड देयर, बट लेट्स डू व्हाट यू कैन डू बेटर. एंड आई एम 100% श्योर, मतलब इफ टाइम वॉज आई कुड गिव अ लेक्चर ऑफ 2 hours एंड टेल यू 100 थिंग्स विच यू कैन डू डिफरेंटली. जस्ट थिंक टुमारो मॉर्निंग, अगर संजय जी की कोई बात है कि आज मैं ये बिजनेस में ऑफिस में बैठा हूँ, आज तो मनीष जी टाइम ले लेंगे आपका, कि मैं क्या अलग कर सकता हूँ, क्या मैं एक छोटा सा परिवर्तन अपने डेस्क से, अपनी सोच से कर सकता हूँ. थैंक यू. थैंक यू संजय जी, थैंक यू फॉर शेयरिंग सो इंस्पिरेशनली. देखिए संजय जी नॉर्मली तो फॉर्मल प्लेटफॉर्म पर बहुत अलग बोलते हैं, आज उन्होंने दिल से बात की. अनप्रिपेयर्ड बट राइट फ्रॉम द हार्ट, ही शेयर्ड हिज एक्सपीरियंस, ही शेयर्ड हिज इंस्पिरेशन. संजय जी 1-2 साल पहले बहुत ही सीजन प्लेयर हो गए लिस्टेड कंपनीज में. उनका 25 साल का सिल्वर जुबली का बेल बजा था BSE में. सो हार्टी कॉन्ग्रेचुलेशन. हमारे बीच में एक ऐसे शख्स हैं जिन्होंने जस्ट अभी फर्स्ट बेबी स्टेप रखा है लिस्टेड होके, श्री कुशल भाई पटेल, अक्षिता कॉटन लिमिटेड, अहमदाबाद से. आइए कुशल भाई.